देखें, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह मेरा बच्चा। ये इस तरह से इसको खांसी आ रही है, बहुत शदीद किस्म की आ रही है। इसके लिए मैं होम रेमेडी बनाने जा रही थी। मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को भी साथ ही ज्वाइन करूं और आप लोग को भी दिखाऊं कि किस तरह से मैं रेमेडी जो है वो आज तैयार। जो छोटी बेटी अलिशबा, उसका जो गला है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हुआ है और खड़ खड़ कर रही है, छाती सारी रुकी हुई है, गला जो है सारा बंद हुआ है, सीना सारा जकड़ा हुआ है रेशे की वजह से, रेशा बहुत ज़्यादा है। बस जी जब इसमें बबल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये देखें टेस्ट अच्छा लग रहा है। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। अच्छा जी, यहाँ पे तो ना ये अलिशबा जो है मज़े से खा रही हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि खा रही है। ये इसको टेस्ट क्या है वो पसंद आ गया। नहीं तो बच्चों को ना टेस्ट पसंद नहीं आता, तो बच्चे क्या करते हैं कि बच्चे इसको ना बिल्कुल भी नहीं खाते। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। फिंगर की मदद से आप इसको बच्चे को आराम आराम से खिलाइएगा। इंशाल्लाह ताला उनकी खांसी भी ठीक होगी, बलगम भी ठीक होगा और बच्चा जो रात को सोता नहीं ना, उसे नींद भी अच्छी आएगी। अक्सर ऐसा होता है कि बच्चा ना रात को सोता नहीं है, इसी वजह से रोता बहुत है। तो ये है कि इंशाल्लाह ताला कि बच्चे को नींद भी अच्छी आएगी और सोएगा भी, और सारी बलगम वगैरह सारी खांसी जो है ना वो ठीक हो जाएगी। क्योंकि मुझे मेरी अलिशबा को बहुत खांसी आ रही है, मुझे पता है, क्योंकि मेरी अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? यकीनन ठीक होंगे, मज़े में होंगे। आज की जो वीडियो है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, बच्चों के हवाले से है। बच्चों को आजकल हो रही है खांसी, आ रही है, नज़ला ज़ुकाम हो रहा है। खांसी भी ऐसी है खड़खड़ वाली कि उसके अंदर रेशा है, बलगम है। बच्चा खांसता है तो उसकी पसलियाँ जो है वो दुखने लग जाती हैं। बलगम ऐसा है कि निकल ही नहीं रहा। तो उन सब के लिए जो आज की रेमेडी मैं बताऊंगी ना, वो उन सब चीज़ों के लिए है। आपका बच्चा जो है वो रात को सोएगा भी और उसकी खांसी भी ठीक होगी, उसका नज़ला ज़ुकाम भी ठीक हो जाएगा। आज की रेमेडी स्टार्ट करने से पहले तो मैं आपको 2-3 टिप्स देती रहूँ कि एक तो मैं यहाँ पे हनी जो यूज़ करी हूँ खालिश होना चाहिए। मैं यहाँ पे जो है इस्लामिक सेंटर वालों का जो है वो शहद यूज़ कर रही हूँ। ये एक्सपोर्ट क्वालिटी का है और आप लोग भी ऐसा शहद लीजिएगा जो अच्छा हो बच्चों के लिए, ठीक है। और दूसरी बात कि जब आप लोगों ने रेमेडी स्टार्ट करनी है, उसके साथ ही बच्चों के लिए 2-3 टिप्स हैं कि जब आप बच्चों को कपड़े वगैरह चेंज करते हैं ना, तो उनको एक वार्म जगह पे एक तो चेंज किया करें कि जो कमरा है आपका गर्म होना चाहिए, ताकि बच्चे को सर्दी लगे ही ना। जब सर्दी लगती है तो जाहिर बात है फिर सीने में जकड़न भी होती है, गला भी ख़राब होता है, खांसी भी आती है, नज़ला ज़ुकाम भी होता है। ये सारी चीज़ें जो होती हैं सर्दी के साथ साथ होती हैं। इसके अलावा आप लोगों ने क्या करना है कि जैतून के तेल से मालिश लाजमी करनी है बच्चे को। आपने रात को सोने से पहले बच्चों को अच्छी तरह से उसके पूरी बॉडी पे मसाज करना है हल्के हाथों से। साथ में आपने क्या करना है, उसके पाँव के तलवे पे भी जैतून का तेल जो है नीम गर्म करके वो लगाना है, ठीक है। एक तो इससे क्या होगा, इससे आपकी जो बच्चों का ना वो हीट मिलेगी, आपके बच्चों को सुकून मिलेगा कि रात को सोएगा आराम से। दूसरा जो मैं आपको रेमेडी बता रही हूँ ना, वो आपने रात के टाइम ही खिलानी है बच्चे को। रात के टाइम क्या होगा कि उससे बच्चा रात के टाइम ज़्यादा जो है वो खांसी वगैरह करता है, ज़्यादा इरिटेट होता है। तो आप लोगों ने क्या करना है कि रात के टाइम ही उसको खिलाना है, ठीक है। ये हो गया। अब चले मैं आपको दिखाती हूँ, अलिशबा के पास चलते हैं और अलिशबा को दिखाती हूँ किस तरह की खांसी आ रही है। हाँ जी, यहाँ पे जो अलिशबा है ना वो सो रही है इस टाइम, बल्कि आधी सो रही हैं आधी जाग रही हैं। इनको खांसी बहुत ज़्यादा आ रही है और इनकी तबीयत भी ख़राब है। मैं दवाई भी लेके आई थी, मेडिसिन भी। ये देखें ज़रा, खांसी देखें किस तरह से आ रही है इसको, और मेडिसिन भी लेके आई थी। ये इसकी मेडिसिन पड़ी हुई है साइड टेबल पे ही मेरे, और ड्रॉपर के थ्रू मैं दे रही थी मेडिसिन, लेकिन मुझे इससे ना कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। तो मैंने सोचा कि क्यों ना कोई होम रेमेडी जो है ना वो की जाए, और होम रेमेडी के ज़रिए ना इसको देखा जाए कि ये ठीक होती है कि नहीं होती है। तो ज़रा इसको जगाते हैं। अलिशबा उठ जाओ मेरा बेटा। अलिशबा गहरी नींद में सोई हुई है। अच्छा, अक्सर सोते में ना बच्चों की जो आइज़ इस तरह से ओपन रहती हैं, कुछ कुछ थोड़ी थोड़ी, तो ऐसा क्यों होता है ये मुझे भी नहीं पता। कई बच्चे होते हैं उनकी आंखें ना इस तरह से आधी आधी खुली रहती हैं, होते वो नींद में हैं, सो रहे होते हैं, बट आंखें उनकी इस तरह से खुली होती हैं। और ये बात मुझे समझ नहीं आती क्यों होती है ऐसा।
हालांकि मेरी राहीन का ऐसा नहीं है, राहीन भी सो रही है इस टाइम। और सर्दी की शिद्दत बहुत ज़्यादा है, सर्दी पड़ रही है। और सर्दी कम करने के लिए ना मैंने इन्वर्टर इस टाइम लगाया हुआ है अपने कमरे में, अगर आप लोग देख रहे हो तो मैं आपको यूँ दिखाऊं। इन्वर्टर चल रहा है, सर्दी की लहर को कम किया जा रहा है कि कमरे में जो है ना थोड़ी सी जो हीट है ना वो बच्चों की वजह से लगाई हुई। ये देखें, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह मेरा बच्चा, ये इस तरह से इसको खांसी आ रही है, बहुत शदीद किस्म की आ रही है। इसके लिए मैं होम रेमेडी बनाने जा रही थी। मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को भी साथ ही ज्वाइन करूं और आप लोग को भी दिखाऊं कि किस तरह से मैं रेमेडी जो है वो आज तैयार कर रही हूँ। चलाएं किचन में चलते हैं और अलिशबा की रेमेडी लिए तैयार करते हैं। अलिशबा के लिए रेमेडी जो है वो तैयार करते हैं और फिर आते हैं। चलें जी, अब हम आ गए किचन में। और किचन में क्या करेंगे कि हमारे पास यहाँ पे है हनी, और जो शहद है वो क्या करता है, वो आपके गले की जितनी भी खराश वगैरह है ना, जितना भी दर्द वगैरह उसको ख़त्म करता है। इसके साथ मैं यहाँ पे लूँगी अदरक। यहाँ पे अदरक का जो रस है वो मैं निकाल लूँगी। यहाँ पे मैंने लिए हैं थोड़े से अजवाइन के दाने, अजवाइन लूँगी। साथ में लूँगी काली मिर्च। काली मिर्च बड़े बच्चों के लिए है, छोटे बच्चों को बिल्कुल भी नहीं देना, न्यू बॉर्न के लिए, क्योंकि उनके मिर्चें लगेंगी। काली मिर्च भी बेसिकली जो होती है आपका रेशा वगैरह जो है वो खुश्क करने में मदद देती है। साथ में जो अजवाइन है ना वो भी यही काम करती है। वो क्या करती है, आपके जिस्म में हीट प्रोवाइड करती है। और जो अदरक है वो आपका रेशा जितना भी होता है बलगम वगैरह उसको निकालता है, उसको खुश्क करता है। मोशन के थ्रू बच्चों के जो होता है उसको निकालेगा। तो जी यहाँ पे बस अब रेमेडी तैयार करने के लिए मैं क्या करूँगी कि एक स्पून लूँगी। इस स्पून के अंदर मैं डालूंगी 7 से 8 ड्रॉप्स या 10 ड्रॉप तक मैं डालूंगी शहद। 10 ड्रॉप मैं शहद ले लेती हूँ। इसके साथ मैं 4 ड्रॉप जो है उसके लूँगी, अदरक के रस को लूँगी। और साथ ही मैं यहाँ पे 4 जो है दाने अजवाइन के लूँगी। जैसे कि आपको नज़र आ रहा है वीडियो के अंदर कि मैंने स्पून के अंदर 10 ड्रॉप लिए हैं शहद के, 4 लिए हैं ड्रॉप इसके अंदर मैंने अदरक के रस के, और 4 ही दाने डालनी है अजवाइन के। बस इनको क्या करूँगी, इनको मैं चूल्हे के ऊपर रख के इसको इस तरह से पकाऊंगी। इतना इसको पकाएंगे कि इसके अंदर से बबल्स बनना शुरू हो जाए। जब बबल्स बनने लग जाएंगे तो मैं इसको उतार लूँगी। आप लोगों ने क्या करना है कि आप लोगों ने ये जो है रात के टाइम ही रेमेडी को जो है अप्लाई करना है, रात के टाइम ही बच्चे को चटाना है। इसके बाद आपने बच्चे को, अगर बड़ा बच्चा है तो उसके लिए आप क्वांटिटी बढ़ा दीजिएगा, और अगर छोटा है तो उसके लिए सिर्फ इतना बहुत है। आपने बच्चे को जब इसको खिलाना है तो उस टाइम खिलाना है जब रात को सोने का टाइम होता है। सोने से पहले इसको देना है ताकि बच्चा उसके बाद ठंडा पानी ना पिए, ठंडी चीज़ें ना खाए। क्योंकि अगर सर्दियों के दिन है तो सर्दियों में जो पानी बाहर पड़ा होता है वो भी ठंडा हो जाता है, तो उससे हमारा गला वगैरह जो होता है वो ख़राब हो जाता है बच्चों का। तो मैं यहाँ पे न्यू बॉर्न बेबी के लिए बना रही हूँ। मेरी जो छोटी बेटी है अलिशबा, उसका जो गला है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हुआ है और खड़ खड़ कर रही है, छाती सारी रुकी हुई है, गला जो है सारा बंद हुआ हुआ है, सीना सारा जकड़ा हुआ है रेशे की वजह से, रेशा बहुत ज़्यादा है। बस जी जब इसमें बबल्स बनना शुरू हो गए तो मैंने इसको उतार लिया है। अब इसको मैं कूल डाउन करूँगी। इतना करूँगी कि बच्चा जो है नीम गर्म इसको खा सके। बस इसको नीम गर्म ही बच्चे को आपने खिलाना है ताकि बच्चे का जो गला वगैरह ना वो साफ़ हो सके। ज़्यादा आप ना बनाइएगा, ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं, बस बिल्कुल ज़रा सी क्वांटिटी। आप ये देख लें कि ये 1 चम्मच के चौथाई हिस्सा मैंने बनाया है, ज़्यादा नहीं। और अगर थोड़ा बड़ा बच्चा, साल का बच्चा है, तो आप उसी क्वांटिटी को थोड़ा सा बढ़ा दीजिएगा। वैसे तो साल के बच्चे के लिए भी बहुत है ये, 6 महीने का साल का बच्चा आप उसे ये दें। और अगर से छोटा बच्चा है, महीने 2 महीने का, तो उसके अंदर आप अजवाइन नहीं डालेंगे और ना ही इसमें आप अदरक का रस डालेंगे। सिर्फ आप सिर्फ थोड़ा सा हनी नीम गर्म करके उसे ऐसे ही चटा देंगे, महीने का बच्चा है और अगर 2 महीने का है। ठीक है, ये तो हो गई है रेमेडी। अगर आप बड़ा है, कोई बूढ़े वगैरह हैं जैसे कि हमारे ओल्ड एज के जो होते हैं, तो उनके लिए आप क्या करेंगे, उसकी क्वांटिटी को बढ़ा देंगे, रात को खिलाएंगे उनको भी, और उसके बाद पानी वगैरह जो है, दूध वगैरह का सिलसिला है वो बंद कर देंगे। चलिए अब चलते हैं अलिशबा के पास और उसको खिलाते हैं इसको। ठीक है। अच्छा जी, यहाँ पे जो अलिशबा है ना वो उठ गई है, और सबसे पहले तो मैंने गोद में ले लिया, इन्हें चुप करवाया है, रो बहुत रही थी भूख की वजह से। अब क्या करना है कि अब आपने जो रेमेडी बनाई है ना वो इसे खिलाना है। भूखे पेट में खिलाएंगे तो बच्चा अच्छे से खाएगा और उसकी खांसी भी ठीक होगी और नजला जुकाम भी। इसको देखें, फ्लू इतना हो रहा था कि नोजी भी गंदी गंदी हो रही है इसकी। और ये बच्चे ना मेरा भी भूखा भूखा भी हो रहा है, इसे मैंने अपनी गोद में लिटाया हुआ है। और अब क्या करेंगे, अब हम इसको उंगली, फिंगर की मदद से ना, अपनी फिंगर की मदद से इस तरह से इसको खिलाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें,
टेस्ट अच्छा लग रहा है? बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। अच्छा जी, यहाँ पे तो ना ये अलिशबा जो है मज़े से खा रही हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि खा रही है। ये इसको टेस्ट है वो पसंद आ गया। नहीं तो बच्चों को ना टेस्ट पसंद नहीं आता, तो बच्चे क्या करते हैं कि बच्चे इसको ना बिल्कुल भी नहीं खाते। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। फिंगर की मदद से आप इसको बच्चे को आराम आराम से खिलाइएगा। इंशाल्लाह ताला उनकी खांसी भी ठीक होगी, बलगम भी ठीक होगा, और बच्चा जो रात को सोता नहीं ना, उसे नींद भी अच्छी आएगी। अक्सर ऐसा होता है कि बच्चा ना रात को सोता नहीं है, इसी वजह से रोता बहुत है। तो ये है कि इंशाल्लाह ताला कि बच्चे को नींद भी अच्छी आएगी और सोएगा भी, और सारी बलगम वगैरह सारी खांसी जो है ना वो ठीक हो जाएगी। क्योंकि मुझे मेरी लिशबा को बहुत खांसी आ रही है, मुझे पता है, क्योंकि मेरी पहले एक दफ़ा मेरे साथ हो चुका है कि राहीन को बहुत ज़्यादा खांसी आ रही थी। इसी तरह से राहीन भी छोटी सी थी। फिर मैंने अम्मी को फ़ोन किया, अम्मी ने मुझे बताया कि तुम इस तरह से हनी लो, थोड़ा सा उसके अंदर अदरक का रस डालो, साथ में थोड़ी सी अजवाइन डालो, इंशाल्लाह ताला देखो फ़र्क पड़ेगा। इसको हल्का सा पकाओ, और फिर बच्चे को थोड़ा सा नीम गर्म जब हो जाए, कि थोड़ा ठंडा हो जाए और नीम गर्म सा हो, तो फिर उसको खिला दो। और बाकी में राहीन को बहुत फ़र्क पड़ा था। तो आज मैंने ये अलिशबा भी ट्राई किया है, और मैं आपको बताऊंगी। आप लोग भी मुझे बताइएगा कि आप लोगों ने जब अपने बच्चे को खिलाया तो आपके बच्चे का क्या रिएक्शन था, और खांसी ठीक हुई नहीं हुई, बलगम निकला या नहीं निकला, सारा कुछ बताइएगा। क्योंकि जो अदरक होती है वो बलगम निकालने का काम करती है, शहद जो है वो सूथिंग इफेक्ट है, और जो अजवाइन है वो गर्म है, वो हीट पहुंचाती है, आपकी बॉडी में हीट फ्राम करती है। इसलिए हम ये तीनों चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, और इन तीनों चीज़ों के इस्तेमाल से ही हम, ये देखो खेल रही है, इन तीनों चीज़ों के इस्तेमाल से ही हम ना अपने बच्चे को ठीक कर सकते हैं, खांसी ठीक कर सकते हैं। आई होप आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। अब ये मुझे मार रही है, तो जी चलें ठीक है, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।